टशिन डीएमआर सिरप एक काफ़ी प्रभावशाली दवा है जो कि खांसी को ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा दी जाती है। इसके अलावा यह दवा एंटी एलर्जी का भी काम करती है, जिसकी वजह से छींक आना, नाक बहना, आंखों से पानी आना, कंजेशन लगना, ईचिंग जैसी समस्या नहीं हो पाती, उनमें जल्द आराम मिल जाता है। और भी इसके फ़ायदे हैं, जैसे कि यहाँ सिरप बंद नाक को भी खोलने का काम करती है। इसका पूरा वीडियो देखने के लिए आप अपने यूट्यूब चैनल एजू फार्मेसी को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।